अब से आपको YouTube पर जाकर साउंड इफेक्ट्स ढूंढने की ज़रूरत नहीं। इस वेबसाइट पर आपको अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट्स बिल्कुल फ्री में मिल जाते हैं। आप लोग एक बार इसको देखो ज़रा। और जिस भी साउंड इफेक्ट को आपने डाउनलोड करना है बस आपने उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको MP3 डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है। एक बार क्लिक करो और उसको डाउनलोड करके मज़े करो। वेबसाइट का नाम है myinstant.com।